इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर जो होते हैं, इनकी एक बात होती है कि स्टार्ट ये करते हैं स्लो, स्लो स्टार्ट करते हैं, और फ्लो जो है ऐसा ऐसा ग्रेजुअली वो जो है ना एक्सेलरेट करते हैं, और फिर एंड में दोबारा स्लो हो जाते हैं। ये इस तरह याद कर लो कि जिस तरह मिसबाहुल हक जब आते थे बैटिंग करने, तो शुरू करते थे टिप से, टुक टुक से, स्लो स्लो स्टार्ट करते थे। फिर क्या होता था, स्लो स्टार्ट के बाद वो बीच में तेज हो जाते थे, जरा तेज खेलना शुरू हो जाते थे। तो स्लो स्टार्ट करते थे, फिर तेज होते थे, और फिर एंड पे जब सेंचुरी करीब आती थी, क्योंकि सेंचुरी नहीं होती थी, तो एंड में दोबारा स्लो स्पीड हो जाती थी। ये इसका मैं सिर्फ याद करने के लिए बता रहा हूँ कि हमने स्लो स्टार्ट किया, ठीक है, फ्लो ग्रेजुअली जो है एक्सेलरेट करेगा मिड सिक्सटी तक, और फिर दोबारा जब एम्प्टी होगा तो स्लो हो जाएगा। तो ये बेल सा बन जाते हैं, इसको कहते हैं क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो मरमर। जो इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो मरमर है। क्या मैं छक्के नहीं मार रहा? क्या मैं शॉट नहीं मार रहा? नहीं। अभी अभी के लिए याद करने के लिए बता रहा हूं कि इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर है तो आस और पास, ठीक है, एएस और आस और पीएस यानी पास। कैसे याद करना है? जब मिसबाहुल हक टुक टुक, मिसबाहुल हक से हमने इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर याद किया, स्लो खेलता था, जब स्लो खेलता था टुक टुक होता था, तो बॉल जो है वो टुक होता था तो बैट के आसपास ही रह जाती थी, तो इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर आसपास, एओर्टिक स्टेनोसिस और पल्मोनरी स्टेनोसिस। जबकि पैन सिस्टोलिक मरमर था वो अफरीदी की तरह था कि वो हमेशा उसकी सेम इंटेंसिटी रहती थी, वो इसलिए नहीं था कि पहले स्लो फिर तेज हो गया फिर स्लो हो गया। पैन सिस्टोलिक मरमर की पूरी सिस्टोली में सेम इंटेंसिटी थी, जो एमआर टीआर और वीएसटी। जब वेंट्रिकल्स ब्लड को आउट ऑफ द हार्ट इजेक्ट कर रहे हैं, वेंट्रिकल्स ब्लड को अगर आउट ऑफ द हार्ट इजेक्ट कर रहे हैं, अगर रास्ते में रास्ता तंग है, रास्ता नैरो है, रास्ता स्टीनोस्ट है, इन्होंने इंजेक्ट करना था, सिस्टली हुई, लेकिन रास्ता नैरो है, तो वो क्या होगा, अगर ये दोनों वेल्व्स नैरो हैं तो होगा इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर। ये कौन सा है? पल्मोनरी वेल्व, ये एओर्टिक वेल्व। तो पल्मोनरी स्टीनोसिस और एओर्टिक स्टीनोसिस, ये दो डीडीज हो गए किसके? इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर के। तो ये